दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ फायर अलार्म का फुल वायरिंग। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, पूरा एक एक पॉइंट समझाने वाला हूँ। कहाँ स्मोक डिटेक्टर आने वाला है, कहाँ हूटर आने वाला है, कहाँ साउंडर आने वाला है, कहाँ MCP आ रहा है, कहाँ मैनुअल कॉल पॉइंट आ रहा है। सारा चीज़ बताने वाला हूँ। पूरे वीडियो में बने रहिए, एक एक पॉइंट बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें। जैसा कि इस तरीका से हमारे यहाँ पे स्मोक डिटेक्टर है, मैनुअल कॉल पॉइंट है, रजिस्टर है, यहाँ पे हूटर है, सबका वायरिंग फिर एक वायर जो वहाँ पे डायरेक्टर के पास से हम रजिस्टर होते हुए लेकर आएंगे। फिर पैनल के पास से हम न्यूट्रल को इस तरीके से पैनल में कनेक्ट कर देंगे मेन वाला को। अब मैं इस तरीके से नेगेटिव को फिर से स्मोक डिटेक्टर में कॉल पॉइंट में दे नेगेटिव वायर, फिर इसमें डिटेक्टर में, फिर उससे कॉल पॉइंट में, फिर हेड डिटेक्टर में कर दिए और फिर रजिस्टर लगा